हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम 3 पिकनिक ब्लाउज के डिजाइन बनाना सीखेंगे। बट गाइस उसके पहले अगर आप लोग मेरी चैनल पर नए आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो चलिए गाइस अब हम वीडियो को तब शुरू करते हैं। तो देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे ब्लाउज की लंबाई 13.5 लिया है। शोल्डर मैंने यहाँ पे 6 इंच और आर्म होल मैंने यहाँ पे 5.5 इंच लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे चेस्ट का चौड़ाई 8.5 इंच और 1.5 इंच एक्स्ट्रा लिया है। मैं यहाँ पे गले की चौड़ाई 3 इंच ले रही हूँ और यहाँ नीचे से मैं 3.5 इंच ले रही हूँ। अब यहाँ पे हम एक बॉक्स जैसा बना लेंगे। तो देखिए गाइस, इस बॉक्स पे अब हम इसको बोट नेक का शेप देंगे, बिल्कुल इस तरह से। अब गले की टोटल लंबाई मैं यहाँ पे 9.5 इंच ले रही हूँ और यहाँ से मैं 3 इंच ले रही हूँ। और गाइस यहाँ पे भी मैं एक बॉक्स बना लूंगी। अब देखिए मैं इस पर किस तरह का डिजाइन का शेप बना रही हूँ। तो देखिए अब मैं इसको अच्छी तरह से कटिंग कर लूंगी। तो देखिए गाइस, मैंने इसको बहुत ही अच्छी तरह से कटिंग कर लिया है। तो चलिए अब मैं मेन फैब्रिक की भी कटिंग कर लेती हूँ। तो देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे मेन फैब्रिक की भी बहुत अच्छी तरह से कटिंग कर लिया है। तो चलिए अब मैं आपको स्टिच करके दिखाती हूँ।
देखिए गाइस हमारा यहाँ पे पहला पिकनिक ब्लाउज का डिजाइन बनके एकदम कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए गाइस अब हम दूसरा ब्लाउज का डिजाइन भी फिर बनाना सीखेंगे। तो देखिए गाइस मैंने यहाँ पे गले की लंबाई 13.5 लिया है। शोल्डर और आर्म होल दोनों मैंने यहाँ पे 5.5 लिया है। ब्लाउज का चेस्ट का चौड़ाई मैंने यहाँ पे 8.5 और 2 इंच एक्स्ट्रा लिया है। मैं यहाँ पे गले की चौड़ाई 3 इंच ले रही हूँ और गले की लंबाई मैं यहाँ पे 9 इंच ले रही हूँ और यहाँ से मैं 3.5 इंच लेके यहाँ पे इन लाइन को एक साथ अब मिला लूंगी। अब देखिए गाइस हमको इस तरह का कुछ डिजाइन का शेप बनाना है। तो देखिए इस शेप बनाना बहुत ही ज्यादा इजी है। तो देखिए अब हम इसको अच्छी तरह से कटिंग कर लेंगे। तो देखिए गाइस इसको हमने अच्छी तरह से कटिंग कर लिया है। अब हम इसके साइड के पार्ट को भी इस तरह से मार्क करके इसको भी कटिंग कर लेंगे। तो गाइस इसको बनाने के लिए मैं यहाँ पे नेट फैब्रिक का यूज कर रही हूँ, तो अब मैं उसका भी कटिंग कर लूंगी। तो देखिए गाइस मैंने यहाँ पे इस तरह का नेट लिया है। अब इसको यहाँ पे अच्छे से बैठा के इसको भी कटिंग कर लेते हैं। तो देखिए हमारा साइड का पार्ट का कटिंग हो गया है। अब हम नीचे का पार्ट का भी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए गाइस हमारा यहाँ पे ब्यूटीफुल सा ब्लाउज का डिजाइन का कटिंग हो चुका है। तो चलिए अब मैं आपको स्टिच करके दिखाती हूँ।
देखिए गाइस हमारा यहाँ पे दूसरा ब्लाउज का डिजाइन भी बनके एकदम कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए गाइस अब हम तीसरा ब्लाउज का डिजाइन भी फिर बनाना सीखेंगे। तो देखिए गाइस मैंने यहाँ पे ब्लाउज की लंबाई 14 लिया है, शोल्डर और आर्म होल दोनों मैंने यहाँ पे 6 लिया है। ब्लाउज का चेस्ट का चौड़ाई मैंने यहाँ पे 8.5 और 2 इंच एक्स्ट्रा लिया है। और मैं यहाँ पे गले की चौड़ाई 3 इंच ले रही हूँ और गले की लंबाई मैं यहाँ पे 9.5 इंच ले रही हूँ। और यहाँ से भी मैं 3 इंच लेके एक बॉक्स बना लूंगी। अब गाइस देखिए मैं इस पर किस तरह का डिजाइन का शेप बना रही हूँ। तो देखिए गाइस अब मैं इसको अच्छी तरह से कटिंग कर लूंगी। तो देखिए मैंने इसको बहुत ही अच्छी तरह से कटिंग कर लिया है। तो चलिए अब मैं आपको स्टिच करके दिखाती हूँ।
तो देखिए गाइस हमारा यहाँ पे तीसरा ब्लाउज का डिजाइन भी बनके एकदम कंप्लीट हो चुका है। तो गाइस अगर आप लोग को आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट कर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और राम राम।